ठीक है सर। ज्यादा डिफरेंस है? नहीं बेंटी गिरना तो छोड़ देते ही आपको ठीक करना पड़ेगा। डॉक्टर पे हाँ जी ठीक करो, खराब कर दिया आपने, ठीक करो। बिल्कुल। रिलैक्स, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। रिलैक्स, रूट छोड़ दीजिए, बिल्कुल रोज, रिलैक्स, रूट छोड़िए। ठीक है। रिलैक्स, रूट छोड़िए। ठीक है, पीछे आ जाइए। रिलैक्स, रूट छोड़िए, रूट छोड़िए, रूट छोड़िए। वाह क्या बढ़िया है? हाँ क्या मजा आ गया। तभी तो डॉक्टर बैठने की जरूरत है। हाँ बिल्कुल। देखिए एक बार पीछे आते, पीछे आते। रिलैक्स, छोड़ दीजिए। रिलैक्स, रिलैक्स। बताइए। वाह क्या मजा आ एक बार, हाँ? तब से लेकर 4 बजे तक मेरा कोई भी टाइम नहीं। गर्ल्स है तो मस्ती है।